हेलो मिस्टर लवली जी, प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है आपसे। लवली जी प्लीज पिकअप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे। आप जहां कहीं भी हो कीमती टाइम निकालकर जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मिस्टर लवली जी प्लीज पिकअप द कॉल।